ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ କିଏ ମାରିଥିଲେ? ନାଥୁରାମ ଗଡ଼େସ କେଉଁ ରାଜନୈତିକ ଦଳର ଥିଲେ? ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦଙ୍କ ପ୍ରକୃତ ନାଁ କ'ଣ? ଏମିତି ବହୁତ କିଛି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରଶ୍ନ ବା ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା କେବେ ଯାଇଥିଲେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ, ଏମିତି ବହୁତ କିଛି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ନେଇ ମୁଁ ଆଜି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟି ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରୁଛି। ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲେ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ସେୟାର୍ କରିବେ, ଚ୍ୟାନେଲକୁ ନୂଆ ଭିଜିଟ୍ କରିଥିଲେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ରୂପେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ। ଆମର ମୁଖ୍ୟ ଟାର୍ଗେଟ ଓ SSSC PO ପଞ୍ଚାୟତ ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ ଅଫିସର। ତା ଛଡ଼ା ମୁଁ ଯେଉଁ GK ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରୁଛି ଏଇଟା ସବୁ ପ୍ରକାର କମ୍ପିଟେଟିଭ ଏକ୍ଜାମ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ହେଲ୍ପ କରିବ, ସ୍ପେସିଆଲି ଓ SSSC OPSC ଓଡ଼ିଶାର ସବୁ ପ୍ରକାର କମ୍ପିଟେଟିଭ ଏକ୍ଜାମ ପାଇଁ ହେଲ୍ପ କରିବ। ତା ଛଡ଼ା SSC ବା ଷ୍ଟାଫ୍ ସିଲେକ୍ସନର ଏକ୍ଜାମ ପାଇଁ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ହେଲ୍ପ କରିବ। ଆଉ ଡେରି ନ କରି ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନଟି ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଲେ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ସେୟାର୍ କରିବେ, ଚ୍ୟାନେଲକୁ ନୂଆ ଭିଜିଟ୍ କରିଥିଲେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ରୂପେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ, ହୁ ରୋଡ୍ ଦ ବୁକ୍ ମାଇ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟସ୍ ଉଇଥ୍ ଟ୍ରୁଥ୍ ଇନ୍ 1927? 1927ରେ କିଏ ବହି ଲେଖିଥିଲେ, ସେ ବହିର ନାଁ କ'ଣ ଥିଲା? ମାଇ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ ଉଇଥ୍ ଟ୍ରୁଥ୍। କିଏ ଲେଖିଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଜବାହରଲାଲ ନେହେରୁ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଅରବିନ୍ଦ ଘୋଷ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ନେଲସନ୍ ମ୍ୟାଣ୍ଡେଲା। କିଏ ଲେଖିଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ବି ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ। ଓକେ, ଦେନ୍ ସେକେଣ୍ଡ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କି ଯିବା ପୂର୍ବରୁ ଏଠି ଗୋଟେ ଆଡ଼ିସନାଲ୍ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଅଛି, ମୁଁ ଏଇଟା ଜଣେଇ ଦେଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଏଠି ମେନସନ୍ କରିଛି, ମାଇ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟସ୍ ୱିଥ୍ ଟ୍ରୁଥ୍ ଇଜ୍ ଦ ଅଟୋବାୟୋଗ୍ରାଫି ଅଫ୍ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ। ଯଦି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବ ମାଇ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ ୱିଥ୍ ଟ୍ରୁଥ୍, ଏଇଟା କାହାର ଅଟୋବାୟୋଗ୍ରାଫି? କାହାର? ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର। ଯଦି ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବ ମାଇ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ ୱିଥ୍ ଟ୍ରୁଥ୍, ଏଇଟା ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଲେଖିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା କ'ଣ, ଗୋଟେ ବାୟୋଗ୍ରାଫି ନା ଅଟୋବାୟୋଗ୍ରାଫି? ଏହାର ଉତ୍ତର ଅଟୋବାୟୋଗ୍ରାଫି। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କି ଯିବା, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 2 କ'ଣ ଅଛି ଦେଖିବା। ହୁ କିଲ୍ଡ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ, ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ କିଏ ମାରିଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ସର୍ଦ୍ଦାର ଉଧାମ ସିଂ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ନାଥୁରାମ ଗଡ଼ସେ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ମୁକ୍ତାର ଆନସାରୀ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ସେତ ସିଂ ରାଣା। ତାହେଲେ କିଏ ମାରିଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ବି ନାଥୁରାମ ଗଡ଼ସେ। ଓକେ, ଦେନ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 3 କି ଯିବା, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 3 କ'ଣ ଅଛି ଦେଖିବା। ହୋଏ ନାଥୁରାମ ଗଡ଼ସେ କିଲ୍ଡ ଦ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ, କେବେ? ଆମେ ଜାଣିଲେ କିଏ ମାରିଛନ୍ତି ଉପରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ, ତାହେଲେ ତଳେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି ନାଥୁରାମ ଗଡ଼ସେ କେବେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ମାରିଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ 30 January 1948, ଅପ୍ସନ୍ ବି 28 February 1948, ଅପ୍ସନ୍ ସି 3 March 1948, ଅପ୍ସନ୍ ଡି 5 March 1948। ତାହେଲେ କେବେ ନାଥୁରାମ ଗଡ଼େସ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ମାରିଥିଲେ? ଏହାର ଉତ୍ତର ଅପ୍ସନ୍ ଏ 30 January 1948। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କି ଯିବା, ନାଥୁରାମ ଗଡ଼ସେ ୱାଜ୍ ଏ ମେମ୍ବର ଅଫ୍ ହୁଇଚ୍ ପଲିଟିକାଲ ପାର୍ଟି? ନାଥୁରାମ ଗଡ଼ସେ କେଉଁ ପଲିଟିକାଲ ପାର୍ଟିର ବା କେଉଁ ରାଜନୈତିକ ଦଳର ଗୋଟେ ମେମ୍ବର ଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହିନ୍ଦୁ ମହାସଭା, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଶିଖ କମ୍ୟୁନିଟି, ଅପ୍ସନ୍ ସି ମୁସଲିମ କମ୍ୟୁନିଟି, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ କମ୍ୟୁନିଟି। ତାହେଲେ ନାଥୁରାମ ଗଡ଼ସେ କେଉଁ ରାଜନୈତିକ ଦଳର ଗୋଟେ ପାର୍ଟ ଥିଲେ, ମେମ୍ବର ଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହିନ୍ଦୁ ମହାସଭାର। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 5 କ'ଣ ଅଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ୱେଣ୍ଟ ଟୁ ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା ଇନ୍, ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ କେବେ ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା ଯାଇଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ 1890, ଅପ୍ସନ୍ ବି 1891, ଅପ୍ସନ୍ ସି 1893, ଅପ୍ସନ୍ ଡି 1897। ତାହେଲେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ କେବେ ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା ଯାଇଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ସି 1893। ଓକେ, ଏଠି ଗୋଟେ ଆଡ଼ିସନାଲ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଅଛି ବି ଜଣେଇ ଦେଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ 1893 ସିନା, ହେଲେ ସେଠି କ'ଣ ପାଇଁ ଯାଇଥିଲେ? ଦେଖନ୍ତୁ, ଗାନ୍ଧୀଜୀ ୱେଣ୍ଟ ଟୁ ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା ଟୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ ଲ ଇନ୍ April 1893। 1893 ଏପ୍ରିଲ ମାସରେ ଗାନ୍ଧୀଜୀ ଯାଇଥିଲେ ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା କ'ଣ ପାଇଁ? ଲ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବା ପାଇଁ। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କି ଯିବା, ହୁ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ଡ ଦ ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ସିଡ୍ୟୁଲ୍ କାଷ୍ଟ ଫେଡେରେସନ୍? ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ସିଡ୍ୟୁଲ୍ କାଷ୍ଟ ଫେଡେରେସନ୍, ଯେଉଁଟା ସିଡ୍ୟୁଲ୍ କାଷ୍ଟ କହିଲେ SSC, ସେ ସିଡ୍ୟୁଲ୍ କାଷ୍ଟ ଫେଡେରେସନ୍ଟା କିଏ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ କରିଥିଲେ ବା ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ସୁଭାଷ ବୋଷ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଡକ୍ଟର ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ପିଙ୍ଗଳି ଭେଙ୍କେୟା, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଡକ୍ଟର BR ଆମ୍ବେଦକର। ତାହେଲେ କିଏ କରିଥିଲେ? ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଡକ୍ଟର BR ଆମ୍ବେଦକର। ଡକ୍ଟର BR ଆମ୍ବେଦକର ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ଡ ଦ ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ସିଡ୍ୟୁଲ୍ କାଷ୍ଟ ଫେଡେରେସନ୍। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କି ଯିବା, ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 7 କ'ଣ ଅଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ହ୍ୱାଟ୍ ୱାଜ୍ ଦ ଅରିଜିନାଲ୍ ନେମ୍ ଅଫ୍ ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ? ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦଙ୍କର ଅରିଜିନାଲ୍ ନେମ୍ କ'ଣ ବା ପ୍ରକୃତ ନାଁ କ'ଣ? ଅପ୍ସନ୍ ଏ ନରେନ୍ଦ୍ରନାଥ ଦତ୍ତ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ସୁରେନ୍ଦ୍ରନାଥ ଦତ୍ତ, ଅପ୍ସନ୍ ସି କ୍ରିଷ୍ଣା ଦତ୍ତ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ବଟୁକେଶ୍ୱର ଦତ୍ତ। ତାହେଲେ ପ୍ରଥମ ଅପ୍ସନ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହେଉଛି ନରେନ୍ଦ୍ରନାଥ ଦତ୍ତ, ଏଇଟା ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦଙ୍କର ଅରିଜିନାଲ୍ ନେମ୍। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 8 କ'ଣ ଅଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ହୁଏନ୍ ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ ବର୍ନ, ଭୁଲ୍ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ଟାଇପିଂ ହେଇଯାଇଛି, ହୁଏନ୍ ସ୍ୱାମୀ
विवेकानंद बंद स्वामी विवेकानंद जन्म केबे होइथिला बा केबे जन्मग्रहण करथिले स्वामी विवेकानंद। ऑप्शन ए 12 जनवरी 1863, ऑप्शन बी 13 जनवरी 1863, ऑप्शन सी 12 जनवरी 1864, ऑप्शन डी 13 जनवरी 1864। ताले यार उत्तर कौन? ऑप्शन ए 12 जनवरी 1863 स्वामी विवेकानंद जन्मग्रहण करथिले। आ देखो प्लेस जदि पचरा जीव को जगार एटा कोलकाता कौ जगार स्वामी विवेकानंद जन्मग्रहण करते कोलकाता रे केबे 12 जनवरी 1863। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन के जीवा देखु हु गेव द स्लोगान जय हिंद। जय हिंद स्लोगानटा किए देते? ऑप्शन ए भगत सिंह, ऑप्शन बी सुभाष बोस, ऑप्शन सी मंगल पांडे, ऑप्शन डी चंद्रशेखर आजाद। ताले जय हिंद स्लोगान किए देते? ऑप्शन बी सुभाष बोस। ओके नेताजी सुभाष चंद्र बोस देते। नेक्स्ट क्वेश्चन के जीवा देखु इंपोर्टेंट क्वेश्चन अच्छी व्वेन डीड द ब्रिटिश एस्टाब्लीश्ड देयर फास्ट फैक्ट्री इन इंडिया। देखो मुझक जहाँ भी क्वेश्चन प्रोवाइड बच्चा बच्चा सिलेक्टेड इंपोर्टेंट क्वेश्चन। ओके सो भिडटी को संपूर्ण रूपे देखिए स्किप करेंगे स्किप कले कि क्वेश्चन मिस हो। ओके व्वेन डीड द ब्रिटिश एस्टाब्लीश्ड देयर फास्ट फैक्ट्री इन इंडिया। ब्रिटिश मैंने केबे से प्रथम फैक्ट्री कंपानी भारत में एस्टाब्लीश्ड प्रतिष्ठा करते? ऑप्शन ए कोलकाता, ऑप्शन बी सूरत, ऑप्शन सी बॉम्बे, ऑप्शन डी मद्रास। देखो तो टिके टाइपिंग भूल हो जाए होएन भूल टाइपिंग हो जाए होयार हम। ओके ये जो जगह होएन अच्छी से होयार। ओके होयार डिड द ब्रिटिश एस्टाब्लीश्ड देयर फास्ट फैक्ट्री इन इंडिया। ऑप्शन ए कोलकाता, ऑप्शन बी सूरत, ऑप्शन सी बॉम्बे, ऑप्शन डी मद्रास। ताले यार उत्तर ऑप्शन बी सूरत। ओके सेटा टिके भूल टाइपिंग होएनटा हो जाए जोटा कि होयार हम। नेक्स्ट क्वेश्चन के जीवा हु वाज द फास्ट इंडियान इलेक्टेड टू द ब्रिटिश पार्लियामेंट। प्रथम भारतीय किए जिकि ब्रिटिश पार्लियामेंट को इलेक्ट होते? ओके निर्वाचित होते ऑप्शन ए दादा भाई नारोजी, ऑप्शन बी सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ऑप्शन सी डॉक्टर बी आर आंबेडकर, ऑप्शन डी चित्तरंजन दास। ताले कौन हम उत्तर? ऑप्शन ए दादा भाई नारोजी। ओके दादा भाई नारोजी वाज द फास्ट इंडियान इलेक्टेड टू द ब्रिटिश पार्लियामेंट। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा क्वेश्चन नंबर 12 कौन अच्छे देखिया। क्वेश्चन नंबर 12 हु इज नोन एज द ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया। मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एटा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। ओके हु इज नोन एज द ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया। ऑप्शन ए दादा भाई नारोजी, ऑप्शन बी चित्तरंजन दास, ऑप्शन सी सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन डी सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ताले यार उत्तर कौन? ऑप्शन ए दादा भाई नारोजी। दादा भाई नारोजी को आम ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया भावे जानीछु। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा क्वेश्चन नंबर 13 कौन अच्छे देखिया। हु वाज द लीडर ऑफ बदोली सत्याग्रह मूवमेंट। बदोली सत्याग्रह जो होता से बदोली सत्याग्रह मूवमेंटर लीडर किए थे? ऑप्शन ए भगत सिंह, ऑप्शन बी मोरारजी देसाई, ऑप्शन सी बटुकेश्वर दत्त, ऑप्शन डी सरदार वल्लभ भाई पटेल। ताले बदोली सत्याग्रह मूवमेंट जो होता तार लीडर किए थे? ऑप्शन डी सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन के जीवा क्वेश्चन नंबर 14 कौन अच्छे देखा। हु इज नोन आज बिस्मार्क ऑफ इंडिया। भारतर बिस्मार्क क्या कह जाए? ऑप्शन ए सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन बी भगत सिंह, ऑप्शन सी डॉक्टर बी आर आंबेडकर, ऑप्शन डी सुभाष बोस। ताले बिस्मार्क ऑफ इंडिया क्या कह जाए आम क्या जानचे बिस्मार्क ऑफ इंडिया नाँ? ऑप्शन ए सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन की जीवा देखो क्वेश्चन नंबर 15 कौन अच्छी। हु गेव द टाइटल सरदार टू वल्लभ भाई पटेल। देखो ना सरदार वल्लभ भाई पटेल जे कि लगी सरदार वार्डटा से सरदार टाइटलटा जो लगी से टाइटलटा किए देते? ऑप्शन ए मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, ऑप्शन बी महात्मा गांधी, ऑप्शन सी मोतीलाल नेहरू, ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू। ताले किए देते? ऑप्शन बी महात्मा गांधी। महात्मा गांधी गेव द टाइटल सरदार टू वल्लभ भाई पटेल। ओके महात्मा गांधी गेव द टाइटल सरदार टू वल्लभ भाई पटेल आफ्टर दैट वी कॉल्ड हिम सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन की जीवा देखो कौन अच्छी देखो। हु इज ब्रिटिश गवर्नर जनरल इंट्रोड्यूस्ड पोस्टेज स्टाम्प इन इंडिया। कौ ब्रिटिश गवर्नर जनरल भारत में पोस्टेज स्टाम्प इंट्रोड्यूस करते परिचित करते? ऑप्शन ए लॉर्ड कॉर्नवालिस, ऑप्शन बी लॉर्ड क्लाइव, ऑप्शन सी लॉर्ड डेलहाउसी, ऑप्शन डी लॉर्ड वेलेस्ली। ताले यार उत्तर ऑप्शन सी लॉर्ड डेलहाउसी। लॉर्ड डेलहाउसी
वाज द फर्स्ट ब्रिटिश गवर्नर जनरल हु इंट्रोड्यूस्ड पोस्टेज स्टाम्प इन इंडिया। ओके ये किसी आडिशनाल इनफर्मेसन अच्छे देखो इंट्रोड्यूस सीना कले लॉर्ड डेलहाउसी बट केबे कले सेटा भी जानिया दरकार केबे 1854 रे। ओके इन 1854। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा क्वेश्चन नंबर 17 कौन अच्छे देखा देखो क्वेश्चन नंबर 17 अच्छी हु इज गवर्नर जनरल अबोलिश द सतीदाह सिस्टम इन इंडिया। कौ गवर्नर जनरल सतीदाह प्रथा को उच्छेद करते ऑप्शन ए कौन अच्छे देखो लॉर्ड माउंटबेटन ऑप्शन बी लॉर्ड विलिंगटन ऑप्शन सी लॉर्ड कर्जन कर्जन कहले आम ओडिया लॉर्ड कर्जन कहू। ओके ऑप्शन डी लॉर्ड विलियम बेंटिंग। ताले किए सतीदाह प्रथा उच्छेद करते कौ गवर्नर जनरल ऑप्शन डी लॉर्ड विलियम बेंटिंग। ओके तापर क्वेश्चन नंबर 18 कौन अच्छे देखा बेंगल वाज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स बाय लॉर्ड कर्जन इन द ईयर। बेंगल दुई भाग विभक्त होता लॉर्ड कर्जन द्वारा केबे बा कौ मसीह ऑप्शन ए 1901 ऑप्शन बी 1905 ऑप्शन सी 1911 ऑप्शन डी 1919। ताले प्रश्नर उत्तर 1905 रे बेंगल दुई भाग डिवाइडेड होता क्या द्वारा लॉर्ड कर्जन द्वारा। आउ ये भी एडिशनल इनफर्मेसन अच्छी जोटा कि मोस्ट इंपोर्टेंट देखे दूँ जस्ट वेट देखो गोटे मेनसन करदे देखु लॉर्ड कर्जन से भाइस रही थे इंडिया केबेरु केबे भीतर देखंतु 1899 1905 भीतर से ओडिशार भाइस रही थे आ सी बेंगल को डिवाइडेड करते टू पार्ट रे गोटे पार्ट थिला वेस्ट बेंगल आ गोटे पार्ट थिला ईस्ट बेंगल। ओके एबे नेक्स्ट क्वेश्चन के जीवा देखु कौन अच्छी हु वाज द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ बेंगल। बेंगल रो प्रथम गवर्नर जनरल किए थिले बेंगल रो प्रथम गवर्नर जनरल किए थिले ऑप्शन ए विलियम बेंटिंक ऑप्शन बी लॉर्ड डफरिन ऑप्शन सी लॉर्ड हार्डिंग ऑप्शन डी वारेन हास्टिंग्स। ताले किए थिले ऑप्शन डी वारेन हास्टिंग्स। आर भी किसी एडिशनल इनफर्मेसन अच्छी मुझे जनईदे आडिशनाल इनफर्मेसन रु भी क्वेश्चन हो पार कहीं सब इनफर्मेसन भी गोटे गोटे प्रकार क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो कौन अच्छे एडिशनाल इनफर्मेसन जनईदे जस्ट टिके हाँ देखो कौन अच्छे वारेन हास्टिंग्स सर्वड एज द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ बेंगल फ्रम 1772 रु 1785। वारेन हास्टिंग प्रथम गवर्नर होते जनरल बेंगल केबेरु 1772 रु 1785। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन की जीवा हु वाज द पॉलिटिकल गुरु ऑफ बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक पॉलिटिकल गुरु किए बा राजनैतिक गुरु किए जेन गांधीजी किए रवींद्रनाथ टागोर ठीक से हीपरी पॉलिटिकल गुरु ऑफ बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक पॉलिटिकल गुरु बा राजनैतिक गुरु किए ऑप्शन ए महादेव गोविंद रानाड़े ऑप्शन बी फिरोज शाह मेहटा ऑप्शन सी दादा भाई नारोजी ऑप्शन डी गोपाल कृष्ण गोखेल। ताले किए किए ऑप्शन ए महादेव गोविंद रानाड़े। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन की जीवा देखु कौन अच्छे क्वेश्चन टी सॉरी सॉरी टिके मु भूल कर देली से सॉरी कहूँ। ओके महात्मा गांधी राजनीतिक गुरु किए थे गोपाल कृष्ण गोखेल। ओके गोपाल कृष्ण गोखेल थे महात्मा गांधी राजनीतिक गुरु मुझे भूल कर देली से सॉरी। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा 21 कौन से देखो व्हेयर वाज आजाद हिंद फौज फाउंडेड। आजाद हिंद फौज कौटी फाउंड होता ऑप्शन ए इटाली ऑप्शन बी फ्रांस ऑप्शन सी ब्रिटेन ऑप्शन डी सिंगापुर। कौटी होता ऑप्शन डी सिंगापुर। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन की जीवा 22 कौन अच्छी देखो हु इज नोन एज द आफ्रिकन गांधी और साउथ आफ्रिका गांधी। साउथ आफ्रिकार गांधी बोली क्या कह जाए आफ्रिकन गांधी बोली क्या कह जाए ऑप्शन ए कौन अच्छी नेल्सन मैंडेला ऑप्शन बी फिरोज खान ऑप्शन सी खान अब्दुल जफर खान ऑप्शन डी मार्टिन किंग। तले हर उत्तर नेल्सन मैंडेला। ओके लास्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 23 कौन अच्छे देखा यदि भिडियोटी भल लगी लाइक करेंगे सेयार करेंगे चैनल को नुआ भिजिट करते निश्चिंत रूपे सब्सक्राइब करेंगे। देखो तो लास्ट क्वेश्चन अच्छी हु बिकेम फास्ट ब्लाक प्रेसीडेंट अफ साउथ आफ्रिका। देखो से बर्ण वैषम्य नीतिटा बहुत मात्र चलता। ओके कला लोक मैंने बहुत हीन मान व्यवहार कराला से हु बिकम द फास्ट ब्लाक प्रेसीडेंट अफ साउथ आफ्रिका। साउथ आफ्रिकार प्रथम कला रंगर प्रेसीडेंट बा सभापति किए होते ऑप्शन ए नेल्सन मैंडेला ऑप्शन बी मार्टिन ड्यूक ऑप्शन सी फिरोज खान
ऑप्शन डी खान अब्दुल गफर खान। देन यार उत्तर कौन हम ऑप्शन ए कौन अच्छी नेलसन मैंडेला। नेलसन मैंडेला बिकम द फास्ट ब्लैक प्रेसिडेंट ऑफ साउथ आफ्रिका। आशा करुच्छी भिडियो भल लगे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को नुआ विजिट करते निश्चिंत रूपे सब्सक्राइब करेंगे। थैंक्स फॉर वाचिंग।